यार इतना स्टॉर्म क्या ही बिगाड़ लेगा। मैं स्नोवी हूँ, अकेला एडवेंचर करना किसी से सीखता नहीं। स्नोवी पगल मत बन, ये ब्लिज़र्ड मजाक नहीं। वापस आजा वरना फंस जाओगे। स्नोवी, तेरी हिम्मत तो देख। बस उम्मीद है कि रेस्क्यू टीम को तेरी तस्वीर पसंद आए। स्टॉर्म हो या तूफान, स्नोवी कभी पीछे नहीं मुड़ता। मैं सबसे स्ट्रॉन्ग हूँ। डर किस बात का? ये तो एक छोटी सी हवा ही तो है। बिल्कुल सही जा रहा हूँ। उप्स, गिर गया। कोई बात नहीं, स्ट्रॉन्ग लोग थोड़ा बहुत फिसल जाते हैं। वापस जाना तो लूजर्स का काम रहे। मैं तो हीरो हूँ, हीरो कभी पीछे नहीं हटते। कॉल कट। अभी लेक्चर सुनने का मूड नहीं बेला का। मैप क्यों चेक करूं? मुझे सब याद है। मैं जीनियस हूँ। बस थोड़ी दूर और। ठंड तो थोड़ी सी है। मैं बिल्कुल ठीक हूँ। हीरो वाली हिम्मत है मेरे पास। इस दरख्त के नीचे छुपना? नहीं यार, मैं कोई डरपोक लगता हूँ क्या? बस 2 मिनट में स्टॉर्म रुक जाएगा, मुझे पता है। मैं लकी हूँ। ओ ये क्या? ये तो प्लान का हिस्सा नहीं था। यार, शायद मैं गलत था। अब क्या होगा मेरे साथ? ना, मैं गिर नहीं सकता। प्लीज कोई हो तो मदद करो। बस यहाँ चुप जाता हूँ, वरना मैं जाम जाऊंगा। प्लीज स्टॉर्म रुक जा। पानी बनाना होगा, वरना कुछ नहीं बचेगा। स्नोवी, भाई उठ जाओ, रेस्क्यू टीम आ गई है। इतना रिस्क क्यों लिया तुमने? राम्बो, मुझे माफ कर दो। मैं बहुत घमंडी था। मुझे किसी की बात सुननी चाहिए थी। बेला, टोरो अंकल, तुम लोग ठीक कहते थे। अकेला चलना स्टाइल नहीं, बेवकूफी होती है। मॉरल ये है दोस्तों, हमें कभी जिद और घमंड नहीं करना चाहिए। हमेशा प्लान भी रखना चाहिए।